तो दोस्तों ये है स्प्लेंडर प्लस ओल्ड मॉडल है। इसका टाइम इंजन का इतना ज्यादा गंदा आवाज है, पहले मैं आपको आवाज सुनाता हूँ। गाड़ी स्टार्ट कीजिएगा। तो देख रहे हैं दोस्तों किस टाइप से आवाज कर रहा है, इतनी ज्यादा गंदी आवाज करे। तो चलिए दोस्तों इसको खोलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम हुआ है। तो इसको खोल लेते हैं, गियर पैडल खोलते हैं, फिर मैग्नेट कवर खोल लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा गियर पैडल खुल चुका है। ये देखिए दोस्तों ये हमारा मैग्नेट कवर खुल चुका है। अब ये मैग्नेट खोल लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये हमारा मैग्नेट का नट खुल चुका है। कूलर लगाते हैं, फिर खोलते हैं इसको। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा कूलर हो गया। कूलर लगा ले। देखिए दोस्तों इसमें उल्टा गुना होता है, इसको टाइट कर लेना। पहले इसको हम अच्छे से टाइट कर लेते हैं, फिर इसको टाइट। हमारा मैग्नेट खुल चुका है। ये कॉइल है दिख रहा है, यहाँ एक बोल्ट स्क्रू है और एक नीचे स्क्रू है। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा कॉइल खुल चुका है और ये दिख पा रहा है आपको ये टाइमिंग चेन कितना ज्यादा कट ढीला हो गया है। और दूसरा चीज ये दिख रहा पुश रॉबर इसमें से कट के बिल्कुल गायब हो चुका है। तब टाइमिंग चेन को बाहर। ये देखिए दोस्तों नीचे से 14 नंबर का बोल्ट है, खोल देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा खुल चुका है पुश रॉड, इसको निकाल लेते हैं हम। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा पुश रॉड है, इसका रबर गायब हो चुका है। अब हम टाइमिंग चेन कवर खोल लेते हैं। ये वाला कवर खोलने के लिए ये 10 mm का बोल्ट है, इसको खोल लेते हैं। हमारा बोल्ट खुल चुका है और ये हमारा टाइमिंग चेन कवर निकल चुका है। और यहाँ देखिए टाइमिंग चेन कितना ज्यादा लूज है। तब 10 mm का 2 बोल्ट है, इसको खोल लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा बोल्ट खुल चुका है। अब टाइमिंग चेन स्प्रॉकेट हम निकाल लेते हैं। ये हमारा स्प्रॉकेट बाहर आ चुका है, ठीक है। उसको निकालने से पहले यहाँ 10 mm का बोल्ट है, इसको खोल लेते हैं। तो ये हमारा खुल चुका है। अब हम टाइमिंग चेन और बड़ा रोलर निकाल लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा रोलर है जो घिस गया है बिल्कुल, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये टाइमिंग चेन हमारा घिस चुका है बिल्कुल, ठीक है दोस्तों। अब हम और ये हमारा छोटा रोलर है हमारा खुल चुका है। टाइमिंग चेन वगैरह सब निकाल चुके हैं ये हम। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा नया टाइमिंग चेन हो गया। इसको लगाने के लिए एक छोटा सा तार ले लेंगे, तार को यहाँ से डालेंगे इस टाइप से, ठीक है। और यहाँ निकल आएगा, फिर इसको टाइमिंग चेन यहाँ फंसा देंगे। उसके बाद ये हमारा एकदम इजीली आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा आ चुका है। अब हम इसको फिट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा लग चुका है। ये हमारा बड़ा रोलर हो गया। अब इसको लगा लेते हैं। इसको इस टाइप से यहाँ से डालना है, यहाँ से प्रेस करेंगे तो ये हमारा निकल आएगा। ये देखिए दोस्तों यहाँ आ गया है। ये हमारा बोल्ट हो गया बड़ा रोलर का। इसको टाइमिंग चेन को थोड़ा उठाएंगे तो यहाँ हमारा सेंटर में आ जाएगा। तो ये हमारा लग चुका है। तो ये हमारा छोटा वाला रोलर है, ये यहाँ लगेगा। इसको इस टाइप से लगा देना है ऐसे। ये हमारा लग चुका है। ये हमारा स्प्रॉकेट हो गया। इसमें पॉइंट दिख रहा है आपको, ये पॉइंट को यहाँ इस सही हेड पे मैच कर देना है, ठीक है दोस्तों। तब इसको लगा लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा टाइमिंग चेन लग चुका है। अब हम टाइमिंग मिला लेते हैं। तो ये हमारा मैग्नेट है, मैग्नेट को लगा लेते हैं। ये हमारा मैग्नेट लग चुका है। अब यहाँ टाइमिंग आपको दिखा देते। तो ये देख रहा है दोस्तों यहाँ टी लिखा हुआ, टी के बाजू एक निशान है और यहाँ चेम्बर में भी एक कट लगा हुआ है, ये छोटा सा कट जो दिख रहा। तो इसके सामने यहाँ रख लेंगे इसको। उसके बाद यहाँ टाइमिंग मिला लेते हैं। तो ये दिख रहा दोस्तों ये पॉइंट और यहाँ हेड में जो कटिंग है ये बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। अब इसको हम फिटिंग कर। तो चलिए दोस्तों ये हमारा टाइमिंग परफेक्ट हो चुका है। अब इसके बाद हम कॉइल लगा लेते हैं। ये हमारा कॉइल हो गया। तो लगा लेते हैं इस टाइप से इसको लगा लेना है। तो दोस्तों ये हमारा कॉइल लग चुका है। अब स्क्रू लगाते हैं हम। तो दोस्तों ये हमारा दोनों स्क्रू टाइट हो चुका है। अब मैग्नेट लगा। ये हमारा मैग्नेट हो गया। अब इसको लगा लेते हैं। ये वॉशर हो गया। ये 14 mm का नट हो गया। अब इसको हम टाइट कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम टाइमिंग चेन स्प्रॉकेट का ये 2 बोल्ट लगा लेते हैं। दोस्तों अब इसको हम टाइट कर लेते हैं। ये हमारा टाइट हो चुका है। अब पुश रॉड लगाते हैं, पुश रॉबर लगा लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा पुश रॉड हो गया, ये हमारा पुश रॉबर हो गया।
अब इसको लगा लेते हैं, इस टाइप से इसको लगा देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ इसको डाल देना है, ये देखिए इस टाइप से रबर का मुंह जो ऊपर रहेगा। इसके बाद स्प्रिंग लगा लेंगे, ठीक है। इसके बाद इसका बोल्ट लगा लेते हैं। तो ये हमारा स्प्रिंग हो गया और ये हमारा बोल्ट हो गया। अब इसको हम टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा लग चुका, अब इसको हम टाइट कर लेते हैं। ये हमारा टाइट हो चुका है। चलिए दोस्तों टाइमिंग चेन कवर लगा लेते हैं। ये हमारा टाइमिंग चेन कवर हो गया, इसको लगा लेते हैं। और उस साइड से एक बोल्ट है, इसका टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा टाइमिंग चेन कवर लग चुका है। अब मैग्नेट कवर लगाते हैं। तो ये दोस्तों हमारा मैग्नेट कवर हो गया। इसको ऐसे लगा देना। यहाँ 3 बोल्ट होता है, एक बोल्ट यहाँ लगेगा, एक यहाँ लगेगा और एक यहाँ लगेगा, ठीक है दोस्तों। तो हम लगा लेते हैं। सबसे पहले यहाँ लगा लेते हैं, एक बोल्ट ये है, इसको टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा मैग्नेट कवर लग चुका है। ये वाला बोल्ट का गुना खराब है, इसलिए यहाँ बोल्ट नहीं लग रहा। गियर पैडल लगाते हैं फिर स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा गियर पैडल लग चुका है। अब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, फिर आपको आवाज सुनाते हैं। चलिए दोस्तों ये हमारा फिटिंग हो चुका है। तो चलिए दोस्तों अब गाड़ी को स्टार्ट करके फिर आपको आवाज सुनाता हूँ। तो ये इग्निशन हम ऑन कर लेते हैं, इग्निशन ऑन कर लेते हैं। अब स्टार्ट कीजिएगा। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा गाड़ी स्टार्ट हो चुका है, हेडलाइट भी ऑन है। अब आप खुद ही आवाज सुन सकते हैं, पहले का आवाज और अभी का आवाज कितना फर्क है। तो चलिए दोस्तों आवाज सुना देता हूं आपको। तो सुना दोस्तों आपने आवाज, कितना ज्यादा कितना अच्छा आवाज हो चुका है।